हेलो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे जेडेक्स ड्राई कफ सिरप के बारे में। जेडेक्स कफ ड्राई कफ सिरप है जो आपको क्विक रिलीफ करती है, स्मूथिंग एंड कूलिंग इफेक्ट होता है। विस्कोस फार्मूला विथ मिक्स फ्रूट फ्लेवर, ये फ्लेवर में भी आपको मिल जाएगी। इसके अंदर जो कॉम्बिनेशन होता है वो डेक्स्ट्रोमेथोफेन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड क्लोराफेमाइन मिलेट सिरप होता है, जो आपको 15 मिनट में अपना काम स्टार्ट कर देती है। सूखी खांसी के लिए बहुत अच्छी सिरप है। जेडेक्स डॉक्टर रेडिक्स कंपनी की है। प्राइस भी इसका बहुत कम है, 174 रुपये, जो आपको डिस्काउंट में 150 रुपये तक मिल जाएगी आपको। तो अगर सूखी खांसी आ रही तो आप जेडेक्स सिरप आप यूज़ कर सकते हैं। खांसी के लिए बहुत इफेक्टिव दवा है।